सेकंड हैंड गाड़ी या बाइक लेते टाइम इन चीजों का ध्यान रखो, वरना आपको काफी दिक्कत होगी। सेकंड हैंड गाड़ी या बाइक लेते टाइम कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो कि मालिक से साइन करवाने या फिर ओरिजिनल लेने बहुत ज्यादा जरूरी हैं। वो डॉक्यूमेंट कौन से हैं ये देखते हैं। पहला है फॉर्म 28, 29 और 30 साइन करवाना कभी मत भूलना। दूसरा है हमेशा ऑनलाइन पेमेंट करो, कैश ना करो। तीसरा, अगर गाड़ी पे लोन है तो फॉर्म 35 साइन करवाना और एनओसी जरूर चेक कर लेना। फोर्थ, पैन और आधार की कॉपी ले लेना साइन के साथ। फिफ्थ, गाड़ी की ओरिजिनल चाबी, आरसी और इनवॉइस होना चाहिए। अगर इनमें से चीजें नहीं है तो लेते टाइम 10 बार सोचना। अभी वीडियो को शेयर करो और फॉलो कर लो, क्योंकि फायदा आपका।